ट्रेन ना मेरा पीछा नहीं छोड़ती कभी। पिंक वाली ट्रेन से तो मेरे दिमाग खराब हो रहा है। ये क्या रहा है यार, सब बता सकते हैं, मेरे को तो पहली बार सुनने को मिला है। लो भाई प्लेन मिल गया। प्लेन से तो भाई अलग ही मजे मजे ही मजे मजे ही मजे मजे ही मजे। प्लेन में बैठने का आनंद ही कुछ और है। ये खजाना। लो भाई लो भाई लो भाई लो भाई लो भाई लो भाई। हाँ, मुझे चक्कर आने लगे बेचारी को।